लाहौर का मौसम गर्म और खुश्क है। आइंदा 3 रोज़ में हल्की बारिश मुतवक्के है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 3 रोज़ तक शहर में गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। शहर का मौजूदा दर्ज हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 42 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कम से कम दर्ज हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है।